हाय ऑल, वेलकम बैक टू आवर चैनल कॉस्मो फूड। आज हम बनाएंगे इजी एंड इंस्टेंट स्नैक आइटम दैट इज मुरमुरा चिवड़ा। इस रेसिपी को देखने के बाद खाना बनाना शुड नॉट बी अ बहाना। द इंग्रेडिएंट्स दैट वी नीड आर डिस्प्लेड। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक गरम कढ़ाई में मुरमुरा लेंगे एंड उसको मीडियम गैस में 2 to 3 मिनट रोस्ट करेंगे। ये स्टेप करने से मुरमुरा ज्यादा टाइम तक स्टोर किया जा सकता है एंड वो सॉगी नहीं होगा। जब मुरमुरा इस तरीके से क्रिस्प हो जाए हम उसे साइड में निकाल देंगे एंड उसी कढ़ाई में ऑयल लेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए हम उसमें पीनट को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब पीनट्स इस तरीके से अच्छे से फ्राई हो जाए हम उसको अलग से निकाल देंगे। फिर हम उसी ऑयल में राई ऐड करेंगे एंड जब राई अच्छे से स्प्लटर होने लग जाए हम उसमें करी लीव्स एंड ग्रीन चिल्ली ऐड करेंगे। ग्रीन चिलीज को अपने इस तरीके से मीडियम पीसेस में कट करना है। करी लीव्स एंड चिली को हम क्रिस्प होने तक फ्राई करेंगे एंड फिर उसमें टर्मरिक एंड सॉल्ट ऐड करके मिक्स करेंगे। अब इसमें हमने जो पीनट्स को फ्राई करके रखा था उसको अच्छे से मिला देंगे एंड लास्टली रोस्टेड मुरमुरा को इन सब के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये बन गया हमारा इजी इंस्टेंट स्नैक आइटम दैट इज मुरमुरा चिवड़ा। तो अब आपको बाहर का पैक स्नैक आइटम लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी एंड जब भी मन चाहे आप ये स्नैक्स बना के स्टोर करके रख सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए एंड अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कैसी लगी आपको हमारी ये रेसिपी। एंड इन द मीनवाइल प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब टू आवर चैनल कॉस्मो फूड। थैंक यू।